If you haven't subscribed to my channel, then please subscribe it and do not forget to press the bell icon for the notifications. Hello everyone and welcome to my channel. I am Nishtha Garwal. Well, in this video, I will share Air Asia interview experience for the position of cabin crew with you guys. So, ये experience मेरे साथ, in fact, हमारे साथ share किया है एक candidate ने and we also collaborated on Instagram and went live. So, if you want to check that video out, you can check it over my Instagram account as I have saved it already. In this video, I'll explain about the rounds, basic eligibility criteria and the documents required. So here we go. Candidate had applied through the website only और उन्होंने walk-in interview के लिए apply किया था. Apply करने के बाद उनके पास आया confirmation mail that they have received his application. And confirmation mail में date, time, venue, documents required mentioned था. So let's just check it out. It's mentioned Air Asia cabin crew application. And reporting time is 9:30. Mandatory documents to be carried during the interview. Updated resume, passport, original and photocopy, pen card, original and photocopy again, Aadhaar card, original and photocopy, 12th certificate, passport size photograph, COVID vaccination certificate. Request you all to carry your wired headphones for the English test. Also, it is mentioned, outstation candidates, the interview will be conducted across 2 days. Please plan your travel accordingly. Okay, so basically, आपको जितने भी documents लेकर जाने हैं, सबके original और photocopy आपके पास होने चाहिए. Further, headphones आपको लेकर जाने हैं. And अगर आप दूसरी location से travel कर रहे हैं, तो आपको अपना accommodation, आपका जो भी expense है, वो आपको खुद ही देखना है. Company कुछ भी reimburse या कुछ भी arrangement नहीं करेगी. So similarly, this candidate ये देहरादून से थे and इन्होंने पुणे travel किया था just for this interview. So, ये इंटरव्यू आपका 2 दिन तक चलेगा. We'll talk about the rounds later in this video. Let's see basic requirements, that is the eligibility criteria. Height required for girls is 157 centimeters, whereas for boys it is 170 centimeters. BMI for girls is 18 to 22. For boys it is 18 to 24. Also, 12th class pass up होने चाहिए. You must be fluent in both Hindi and English. You must also carry a full-length photograph. Now let's see the dress code. So for girls, it is nilan skirt, half sleeve shirt, and stockings यहाँ पे mention नहीं है. So I'd recommend कि आप skin and black stockings दोनों ही carry करें. And formal shoes you can wear a wristwatch as well and full makeup. And for boys, it is formal attire. So interview था पुणे में हयात में and reporting time था 9:30. So, candidate पहुँचे वहाँ पर 7:30. वहाँ पर ground floor पे ही आपको wait करना था for the first round. And for the first round, there were around 2,000 to 3,000 candidates. And first round was BMI round. And turn आने पर BMI check होने पर उनके documents check किए जा रहे थे. So, documents में वो वहाँ पर क्या check कर रहे थे? Passport, your ID proof and vaccination certificate. वो वहाँ पर 7:30 पहुँच गए थे लेकिन उनकी turn आई 10 o'clock and उसके बाद documents check होने के बाद वहाँ पर काफ़ी सारे लोग निकल गए उस round में. So his number was, I mean his registration number was 1121 and first round के बाद उनका number था 218. So you can just see कितने सारे लोग निकल. अगर आपके पास passport नहीं है तो भी वो आपको वापस भेज रहे थे. So I'd highly recommend अगर आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई नहीं किया है एंड यू वॉन्ट टू बिकम अ कैबिन क्रू तो आपको पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर देना चाहिए बिफोर अपेयरिंग इन द इंटरव्यू. अब अगर आपके पास रिसीट भी आ जाती है देन ऑल वो रिसीट आप वहाँ पर शो कर सकते हैं दैट येस यू हैव ऑलरेडी अप्लाई. आई ऑलवेज टेल यू गाइज कि पासपोर्ट होना आपके पास मैंडेटरी है इंटरव्यू के लिए भी. नेक्स्ट, सो इस प्रोसेस के बाद उनको वेटिंग रूम में रुकने के लिए कहा, वेट करने के लिए कहा एंड वहाँ पर आए कैबिन क्रू, एग्जिस्टिंग कैबिन क्रू. उन्होंने कैंडिडेट्स को ब्रीफ किया, अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताया एंड दैट वाज बेसिकली एन ओपन डिस्कशन. कैंडिडेट्स भी कैबिन क्रू से वहाँ पर क्वेश्चंस पूछ सकते थे. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द सेकेंड राउंड. सेकेंड राउंड वॉज बेसिकली ग्रुप डिस्कशन राउंड जिसमें कि उन्होंने ग्रुप्स में कैंडिडेट्स को बुलाया था. एक ग्रुप में 10 कैंडिडेट्स, 2 इंटरव्यूअर्स थे. वहाँ पर उनको पेन और पेपर दिया गया, टॉपिक दिया गया सेव गर्ल चाइल्ड एंड देन उनको आपस में डिस्कस करना था
पॉइंट्स नोट डाउन करने एंड में उनको सारे पॉइंट्स नोट डाउन करके इंटरव्यूअर को पेपर वापस देना था. After this exercise, they were asked again to wait outside the room in the waiting hall. Other topics for GD were Russia versus Ukraine, Kashmir files. You know, आपको थोड़ा पता होना चाहिए कि आपके आसपास चल क्या रहा है. That is very, very important as well. GD round का result आया after 10 minutes and only one candidate got selected. 10 candidates में से. Third round was basically group activity round. So groups में divide कर दिया था again and उनको कुछ भी ऐसे present करना था जैसे कोई skit या dance, कोई drama. जिसमें वो कोई पॉजिटिव मैसेज डिलीवर करे. तो दे परफॉर्मड अ स्किट एंड द टॉपिक वॉज सेव गर्ल चाइल्ड. यहाँ पर आप टॉपिक खुद चूज कर सकते हैं एंड उस पर आपको ग्रुप एक्टिविटी प्रेजेंट करनी. इस राउंड के बाद उन्होंने 10 मिनट्स दोबारा वेट किया रिजल्ट के लिए एंड रिजल्ट आने के बाद उनको 30 मिनट्स वेट करना था और अनदर राउंड. नाउ लेट्स टॉक अबाउट फोर्थ राउंड. फोर्थ राउंड वॉज ऑल अबाउट रैंप वॉक, ग्रूमिंग एंड अनाउंसमेंट. सो यहाँ पर रूम में 2 इंटरव्यूअर्स होंगे और आपको 10 मीटर वॉक करके आना होगा इंटरव्यूअर्स तक. वहाँ पहुँचने के बाद आपको ऐसे हैंड रेस करके 360 डिग्री रोटेट करना है पोजीशन पे एंड देन आपका होगा स्किन चेक एंड योर टीथ चेक एज वेल. इसके बाद दी जाएगी आपको एक अनाउंसमेंट शीट जो कि आपको रिसाइट करनी है हिंदी और इंग्लिश दोनों में. फ्लाइट नंबर आप कभी भी 8346 नहीं बोलेंगे, आप बोलेंगे 8346 अलग अलग डिजिट्स. ड्यू टू दीज माइनर मिस्टेक्स कैंडिडेट्स गेट रिजेक्टेड. इफ एवरीथिंग गोज वेल देन यू विल गेट सिलेक्टेड इन दिस राउंड एज वेल. अगेन यू विल हैव टू वेट फॉर सम टाइम. आप रिजेक्ट हो जाते हैं तो HR आपको अलग से बुलाकर बताएंगे दैट यू हैव बीन रिजेक्टेड एंड आप दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं 3 मंथ्स बाद. नेक्स्ट राउंड फिफ्थ राउंड इंग्लिश टेस्ट. यहाँ पर आपके पास वायर्ड ईयरफोन्स होने चाहिए. आपको एक अनसीन पैसेज दिया जाएगा और MCQs में आपको अपने आंसर मार्क करने होंगे. फिर आपके पास आएगी एक कॉल, रोबो कॉल, और वहाँ पर आपको अपने आंसर्स बताने होंगे उस कॉल पे. देन अगेन यू विल हैव टू वेट फॉर द रिजल्ट्स. वहीं पर आपको रिजल्ट के बारे में बता दिया जाएगा और अगर आप सिलेक्ट हो जाएंगे तो नेक्स्ट डे आपको बुलाया जाएगा फॉर फाइनल राउंड सिक्स्थ राउंड पर्सनल इंटरव्यू. इफ एवरीथिंग गोज वेल देन यू विल रिसीव अ कन्फर्मेशन मेल फ्रॉम एयर एशिया ऑफ कोर्स कि आप सिलेक्ट हो गए हैं और आगे की जो भी प्रोसेस है जैसे आपका मेडिकल टेस्ट, योर ट्रेनिंग एंड एवरीथिंग वो आपको वहाँ पर कर देंगे. टिप टाइम. सो आप अपने रिज्यूमे में पासपोर्ट नंबर, हाइट, वेट ज़रूर मेंशन करिएगा. लैंग्वेजेस जो भी आप बोलते हैं वो मेंशन करिएगा. अच्छे से अपना मेकअप करके जाइएगा. अगर आप लड़के भी हैं तब भी मेकअप अच्छे से करके जाइएगा एंड कॉन्फिडेंट रहिएगा, अच्छे से बात करिएगा, बी फ्लुएंट, इनिशिएट करिए कन्वर्जेशन. वन मोर थिंग. सो कैंडिडेट 178 सेंटीमीटर्स हैं एंड वहाँ पर उनकी हाइट मेजर की गई 176 सेंटीमीटर्स. चेक योर हाइट एंड वेट अकॉर्डिंगली योर BMI एज वेल. या दिस वॉज ऑल अबाउट एयर एशिया कैबिन क्रू इंटरव्यू प्रोसेस एंड एक्सपीरियंस ऑफ कोर्स. सो इफ यू लाइक दिस वीडियो डू नॉट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन एंड इफ यू फील दैट दिस वीडियो कैन हेल्प एनीबडी एल्स एज वेल then you should share this video with them. You can comment whatever you want to, just make sure the comments are relevant and you can ask me the questions as well and I'm up for suggestions. If you feel like okay is particular topic pe video ek aani chahiye ya aapko is bare mein knowledge chahiye, then you can let me know. Also I have created a new Instagram account that is all about lifestyle, so I'll drop the link in the description box, so if you want to check it out you can. I hope this video was helpful. Take care. Cheers to life. Bye-bye.